जयवीर जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर जयवीर, आपका कॉल आ रहा है। कोई आपको कॉल कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास कॉल लगा रहा है। मिस्टर जयवीर प्लीज़ पिकअप द कॉल। जयवीर जी प्लीज़ एक बार कॉल उठाएं और बात करें और जानें कौन आपको याद कर रहा है। जयवीर जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर जयवीर प्लीज़ पिकअप द कॉल। जयवीर जी प्लीज़ अपना कॉल उठाएं और बात करें।